बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। मंच ते सुशोभित मेरी कैबिनेट के साथी ते बहुत ही जनूनी अपने काम लई मीत हेयर जी, इस तों अलावा यूथ डिवेलपमेंट बोर्ड के चेयरमैन ने गोल्डी जी, चीमा साहब बैठे ने, साढ़े ऑफिसर साहबान बैठे ने, बहुत सारे सीनियर वैटरन प्लेयर बैठे ने जिन्होंने मल्ला मारियां वक् वक् खेतरां च खेड़ा लिया अंतरराष्ट्रीय मुकाबले च। सो सारे नूं मेरे वल्लों खास तौर पर तुसीं जिहड़े इत्थे आए हो, तुहाडे माँ प्यो दोस्त मित्र जिन्ने भी पहुंचे हो, सारे नूं मेरे वल्लों प्यार भरी सत श्री अकाल, नमस्कार। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतह। ये जिहड़ा फंक्शन है ये कोई पोलिटिकल फंक्शन नहीं, ये जिहड़ा समारोह है ये कोई शक्ति प्रदर्शन नहीं। ਇਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਫੰਕਸ਼ਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਣ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲਾ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੈ। ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਕੀਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ, ਅਣਗੌਲੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ, ਪਲੇਅਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਚੈੱਕ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੇਮਾਂ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਉਹ ਆਪ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਸੀ। ਪਰ ਸਾਡੀ ਨੀਤੀ ਇਹ ਹੈ ਜਦੋਂ ਗੇਮਾਂ ਖਤਮ ਹੋਣ ਉਹ 10-15 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੇ ਜਿਹਨੇ ਮੈਡਲ ਜਿੱਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਅਗਲੇ ਕੰਮ 'ਤੇ ਲੱਗ ਸਕਣ, ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਸਕਣ। ਅਸੀਂ ਕਾਮਨਵੈਲਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਦੋਂ ਪਲੇਅਰ ਆਏ ਆਉਣ ਸਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਖੇਡਾਂ ਵਤਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਿਆ, ਲੱਖਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਹਿੱਸਾ ਲਿਆ। ਉਹ ਖੇਡਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਗਏ, ਗੋਲਾ ਸਿੱਟਣਾ, ਲੰਬੀ ਛਾਲ, ਉੱਚੀ ਛਾਲ, ਜਿਮਨਾਸਟਿਕ, ਹੈਂਡਬਾਲ, ਬਾਸਕਟਬਾਲ, ਕਿੰਨੀਆਂ ਖੇਡਾਂ ਸੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਸ ਕਿਉਂਕਿ ਸਕੂਲਾਂ 'ਚੋਂ ਪੀ ਟੀ ਆਈ ਅਤੇ ਡੀ ਪੀ ਆਈ ਮਾਸਟਰਾਂ ਦੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ ਖਤਮ ਕਰਦੇ। ਸਕੂਲ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲ ਤਾਂ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦਲੀਆ ਵੰਡਣ ਵਾਲੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਬਣਾਤੀਆਂ, ਬਸ ਮਿਡ ਡੇ ਮੀਲ ਖਾਓ ਅਤੇ ਆ ਜਾਓ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਸੰਸਥਾ ਬਣਾਉਣੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਸਿੱਖਿਅਕ ਸੰਸਥਾ। ਸਿੱਖਿਆ ਇਕੱਲੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੋਂ ਬੱਚੇ ਨਿਕਲਣ, ਖੋ ਖੋ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ, ਉੱਥੋਂ ਵਾਲੀਬਾਲ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ ਨਿਕਲਣ, ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਮੱਲਾਂ ਮਾਰਨ। ਉਹ ਤਾਂ ਨਿਕਲਣਗੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਾਹੌਲ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਮਾਹੌਲ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਅੱਜ ਜਨਮਦਿਨ ਦੀ ਵਧਾਈ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਮੀਤ ਹੇਅਰ ਜੀ ਨੂੰ, ਔਰ ਇਸ ਗੱਲ ਲਈ ਵੀ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੌਕਾ ਮਿਲਦਾ ਉਹ ਸਪੋਰਟਸ ਲਈ ਬਹੁਤ, ਕਿਉਂਕਿ ਖੁਦ ਸਪੋਰਟਸਮੈਨ ਨੇ। ਆ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ MLA ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ MLA ਦਾ ਮੈਚ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਮੀਤ ਹੇਅਰ ਜੀ ਕੈਪਟਨ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੈਂਚਰੀ ਲਾਈ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਚ ਅਤੇ ਜਿੱਤੇ ਵੀ ਸੀ ਮੈਚ। ਸੋ ਤੁਹਾਡਾ ਸਪੋਰਟਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਪ ਖੇਡਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਦਰਦ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਨਾ, ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਖਿਡਾਰੀ ਨੂੰ ਖਿਡਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ। ਸੋ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਸਾਨ ਕਰਤਾ ਦੇਖੋ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਫਰਜ਼ ਸਮਝ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾਇਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨੈਸ਼ਨਲ 'ਚੋਂ ਤਾਂ ਜਿੱਤੇ ਆਏ, ਹੁਣ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਦਿਓ। ਔਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਧਿਆਨ ਤਾਂ ਦਿਓਗੇ ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਦੀ ਕਬੀਲਦਾਰੀ ਦੀ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਹੋਊਗੀ। ਪਲੇਅਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇੰਨਾ ਕੁ ਫਰੀ ਮਾਈਂਡ ਹੋਵੇ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਨਾ ਚਿੰਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਗੋਲਾ ਇੰਨਾ ਸਿੱਟਤਾ ਜਾਂ ਮੈਂ 2 ਗੋਲ ਕਰਤੇ ਨਾ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਜੂਗੀ। ਮਤਲਬ ਉਹ ਨੌਕਰੀ ਲੈਣ ਲਈ ਖੇਡ ਰਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਖੇਡਣਾ, ਨੌਕਰੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮਗਰ ਫਿਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਖੇਡਣਾ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਈ ਪਲੇਅਰ ਆਪਦਾ ਕਰੀਅਰ ਵਿਚਾਲੇ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਬਸ ਨੌਕਰੀ ਮਿਲ ਗਈ, ਚਲੋ ਬਸ ਖੇਡਣ ਨੂੰ ਹਟ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੋਂ ਆਪਣੀ ਚੇਨ ਟੁੱਟ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀ। ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ JCT ਮਿਲਦੀ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕਿੱਧਰ ਗਈ ਜੀ? ਰੇਲ ਕੋਚ ਫੈਕਟਰੀ ਦੀ ਫੁੱਟਬਾਲ ਦੀ ਟੀਮ ਸੀ, ਕਿੱਧਰ ਗਈ ਜੀ? ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਹਾਕੀ ਦੀ ਟੀਮ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਜਗਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹੋਰੀ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਖਤਮ।
मालपुर की फुटबॉल की टीम मनी हुई सी दरबारे उरी खेडते होंदे सी जे सिटी मिल च छोटा जिहा हुंदा सी मैं देखता हुंदा सी उहनां नूं नामधारी लैवल हुंदी हाकी दी कल्चर ही खत्म करता जी खेडण दा। अच्छा कोई मापे नहीं कहिंदे वी साडा मुंडा वड्डा होकर खिडारी बनूगा जे बच्चा कहिंदे मैं खिडारी बनूगा ना पाए नहीं कहिंदे पुत दस कोई इलीगल गल है जी पढ़ना है डॉक्टर बनना है इंजीनियर बनना है उधर होर जिहड़े पासे लग जाण कारण मापे भी सही ने कोई मिलता तो कुछ है नहीं जी एवें धक्के खाई जावांगे। सो जे सरकार ये गल की जिम्मेवारी लै ले कि असीं तुहानूं माहौल देवांगे तो मैडल तुसीं दिओ तो मैनूं उम्मीद है कि पंजाब के बहुत सारे प्लेयर जिहड़े ने ओलंपिक दे एशियाड दे कॉमनवैल्थ दे किसी भी खेड दे वर्ल्ड चैंपियन दे वो पोडियम ते होणगे और झंडा जिहड़ा उपर जांदा वो देखण बस फर्क सिर्फ इन्ना कि हुण की है हुण आपदे आप बने होए हो तुसीं कोई नहर के किनारे भजदा जिथे नहर लंघदी है नंगे पैरी पटड़ी दे भजे मैं देखे भजदे कोई सड़क ते भजदा है भी मैं तैयारी करनी है फौज भर्ती होण दी जां कोई होर कोई ट्रैक नहीं हैगा किसी पिंड च सो असी सारा कुछ ये उन्हें खाका बना लिया हरेक पिंड च सिंथेटिक ट्रैक होवे उहदे विच सारियां खेडां दा पिछाड़े ग्राउंड होवे पूरी रौनक लगी होवे पिंड दी उस ग्राउंड दे विच शर्त ला जो जे कोई नशे बेच जे पंजाब च वो कहणगे जी की करिए खरीदण वाली है नहीं कोई सारे तां ग्राउंडां चले गए। ये बहुत वड्डा एक की पॉइंट है कि जे यूथ नूं असी स्पोर्ट्स वल ते रोज़गार दे के उन्होंने बिजी करिए वेला मन शैतानी का घर वेले रहेंगे बुरी संगत वाले आले दुआले फिरते ने फसा लेंगे उधर वो कुछ नहीं होंगे कुछ नहीं होंगे यारी दोस्ती की कसम खुआ के कर लेंगे अठवीं नौवीं वाले जवाकों। सो ये ता हटू जे बच्चों का इंट्रस्ट किसी होर कुछ होर बनने च पेगा कि मैं बड़ा होके मिल्खा सिंह बनना मैं सीनियर बलवीर सिंह बनना मैं फुटबॉल च नाम पैदा करना मैं रोनाल्डो बनना मैं मैसी बनना सुपने तो लेने पैणगे ना पाश ने लिखे ना सब तो खतरनाक हुंदा है सुपनिया का मर जाना उस तो भी खतरनाक हुंदा है घरों काम ते काम तो घर जाना। सो सुपने नहीं मरन देने सुपने वड्डे रखने कि मैं क्यों नहीं कर सकता भी ये काम कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते आपां ते जिहड़े खिडारी अपने नाल कंपीटीशन च आउंदे ने छोटे छोटे मुल्कां दे देखो कीनिया जिम्बाबे है जी अपना जिहड़ा उसैन बोल्ट वाला वैसट इंडीज़ वाले जिहड़े छोटे छोटे टापू ने उत्थों आउंदे ने क्या उन्हां दा स्टैमिना बनाया होया सारे गरीबी चों निकले हुए ने उसैन बोल्ट नूं पुछया गया तू तो बहुत वड्डा तेज दौड़ाक बन गया तू तो रिकॉर्ड तोड़ देना अपनी रिकॉर्ड तोड़ी जाना पर तेरा कोच नहीं कदे देखा किसी स्टेडियम च आम तौर पर की होंगे जो फिनिश होंगे सीधा जाके कोच नूं जफ्फी पाउंदे ना झंडा लैके फिर ग्राउंड का गेड़ा देंदे कहिंदे तू कल्ले ही दे देना गेड़ा कोच कित्थे है वह कहिंदा जी मेरे कोच नूं कहिंदा स्टेडियम च आउण नहीं देंदे वह कहिंदे किवें हो सकदा एड्डा वड्डा तू चैंपियन प्लेयर है तू तेरे कोच नूं क्यों नहीं आउण देंदे कहिंदा पता नहीं कार्ड ही नहीं बनाउंदे उहदा आ नहीं सकता कहिंदे ओह कहिंदे दस कौन है असीं दस दांगे असीं ट्राई करदे हां ओलंपिक एसोसीएशन नाल गल करदे कहिंदा जी जमैका दे पिंडां च जम्मे होए आ जंगली इलाका सी सानू रोटी खाण वास्ते शिकार करना पैंदा सी जंगल च शिकार करन जांदे सी उधरों चीता मगर पै जांदा सी चीता मगर पैंदा सी जान बचाउण वास्ते भजदे सी वी जे एक भी स्टैप गलत हो गया ना चीता नाल ही है बस कहिंदा बस इस करके कहिंदा इस तरह मेरे कोच दा नाम चीता है जी कहिंदा बुलाओ बुलाओ इन हूँ जिन्ह के कोच चीते हो गए जी उन्होंने कौन हरा दूंगा जी फिर उन्होंने कौन हरा दूंगा जिन्ह के कोच चीते हो गए जान बचाने वास्ते भज रहा जो थोड़े को स्टैमिना सारा लाओगे भी अज गए नहीं तो यह कुदरत कई बार ए कराती है उत्थे गरीबी च जमया तो अज वो बंदे ने मतलब आपदे रिकॉर्ड तोड़े आपका फेवरेट से आ। सो ये कोई वो नहीं स्पोर्ट्स ते कला ये कोई गरीबी ते अमीरी की मोहताज नहीं है
कोई पता नहीं कितों केड़ा प्लेयर पैदा हो जाए। हाँ मौका मिलना चाहिए, जे हुण मौका ही नहीं दोगे फिर दबे जाऊगा वह कबीलदारी दबे जाऊगा, वो आर्थिकता की बोझ थले दबे जाऊगा। कई कैप्टन बहुत होंगे ने अच्छे, जिहड़े कैप्टन ने बहुत करियर बनाए ने। मैं बहुत बड़ा स्पोर्ट्स लवर हाँ, मैं तो अर्जुना राणा तुंगा श्रीलंका का कैप्टन सी, वह मुरलीधरन होर जय सूर्य होर चुमिंडा वास वर्गियां पिंडां चो लैके आया, मलिंगे होर पिंडां चो, पिंडां चो सीधे सीधे नैशनल टीम च जो टैलेंट हैगा उही जो उन्हूं रब ने दिता ना टैलेंट उही। वो कहिंदा जी बचाले राणा तुंगा नूं इंटरव्यू किया गया, कहिंदे श्रीलंका वाले कहिंदे कोई बिंगा जिहा खड़दा है, कोई ऐ सिटदा है बॉल है ना, ये ऐ क्यों ने? वह कहिंदा जी साडे कहिंदा बचाले कोच नहीं हैगे, साडे सीधे पिंडां चों नैशनल टीम च आउंदे ने, जे बचाले कोच आ जांदा उहने मलिंगे दा बॉलिंग एक्शन बदल देना सी, उहदे कख नहीं रहना सी, उही तां उहदी खासियत सी जिहड़ा ऐ सिटदा सीगा। सो इस करके जो नैचुरल टैलेंट है उहनूं जे आपां बढ़ावा देईए ना, उहनूं बदलीए ना कि हाँ कॉपी बुक स्टाइल है जी मैं तां ऐं खेडणा हुंदा जी। हुण पहलां किन्ने क प्लेयर सी जिहड़े ऐं खेडदे सी क्रिकेट दे विच, विकटकीपर दे उत्तों दी किन्ने क प्लेयर सी, कोई भी नहीं सी। हुण हुण अद्धिआं तों वध शॉट उही ने। सो ये नवीं आपदा आपदी स्टाइल बनाओ, जे कुछ नवा करोगे तां दुनिया याद करूगी। सड़क पर तुसी जाने हो हजारों गड्डियां जांदियां ने उत्थों, एक सड़क तो किसी गड्डी की लीह हुंदी है, उत्थे लीह देखी किसी गड्डी की? एक दी हुंदी है बस, जिहड़ा पैंचर जांदा हुंदा है। कुछ तो नवा कीता उहने ताइयों लीह पई। आपां कहिंदे आह तां कोई पैंचर ही तुर गया यार किलोमीटर, लीह तां पाई उहने हजारां गड्डियां चों एक एक गड्डी बना गया, देख लो पैंचर गड्डी नाल। कुछ तो नवा करिए ना, जे आप हम देखे मैं भी ऐ करा करूँ, वह भी ऐ करा करूँ, वह करता मैं वो वर्गा बनू, वो वर्गा तो हैगा ही है, वो आप तुम आप बनो अपने वर्गे, आपदे रोल मॉडल आप बनो। हाँ मान लो किसी नूं कि मैं भी प्राप्तियां करनिया ने, दीवे तो जोत लेना कोई माड़ी गल नहीं, पर जगना लाट ने आप दी ने, अंडा है अंडे की किस्मत च टुटना लिखे, अंडे ने टुटने टुटना, पर एक फर्क है बहुत बड़ा, जे वो अंडा बाहरली फोर्स ना टुटदा तो अंदरली जिंदगी खत्म, जे वो अंडा अंदरली फोर्स ना टुटदा तो जिंदगी शुरू, आ फर्क है बस। सो तुसी अंदरों फुटो आप तो जिंदगी शुरू होगी, बाहरों आपां नूं कही जांदे ने ऐ ना कर आ कर ला खत्म हो जाता। जो आप प्रॉस्पैक्ट प कॉलेजों भी जाने जो असी उन्हें यह बदल लगे, असी उन्होंने करियर काउंसलिंग वाले पास ध्यान देने लगे हाँ, प्लस वन या प्लस वन जाने दसवीं तो बाद कॉलेज या सीनियर सैकेंडरी स्कूल प्रॉस्पैक्ट ले लें, फार्म भरना, फार्म तो लिखता बाप का ना सारा कुछ लिखता, सबजैक्ट उदों तक यह नहीं पता होंगे कि सबजैक्ट लेने ने, इकोनॉमिक्स भर दें नाल का कहता बहुत औखी है, ये तो फिजिकल एजुकेशन ले ला पीड़ जहाँ लगता ही नहीं हों, ही होंगे तो हो सकता उन्होंने इकनोमिक्स ना आती हो, जो बंद हटाई जाता उन्होंने आती होगी, वो एक्सपर्ट हो इकनोमिक्स का, आए हैं अपने काम चलता पुछ के, ये काम बदलना है। असी कैरियर काउंसलिंग करा हूँ, जेडे स्कूल ऑफ एंबूलेंस ने इस गल की ने कि अठवीं वाले बच्चे पुछ लेंगे किधर जाना चाहता है, जे स्पोर्ट्स जाना चाहता है अठवीं नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं उन्होंने कोचिंग दे के बारहवीं तक जो यूनिवर्सिटी वास्ते या कॉलेज वास्ते तैयार होगा परफेक्ट स्पोर्ट्समैन होगा, बस उन्होंने थोड़ा जी बस उन्होंने सारे जोड़ देंगे, जिन्हें डॉक्टर वाले जाना उन्होंने डॉक्टर बना लेंगे, जिन्हें इंजीनियरिंग वाले जाना उन्होंने इंजीनियर की ट्रेनिंग देने लग जाएंगे। बच्चे ने तो पूछ लिए कि वह की बनना चाहता है, जवाब उन्हें तो पूछते ही नहीं, मापे जो आप नहीं बन सके वह बनाई जाते हैं। मैं अपनी गल सुना थोनू, एक बार की होया मेरे डैडी टीचर सीगे सरकारी मास्टर सीगे, ते पहले तो कहते पहले तो विरोध करते रहे जो मैं कलाकारी वाल आया ना, ये नहीं कम करने अपने पढ़ा करो, आप मास्टर सी
जो मैं मशहूर हो गया, बापू भी मशहूर हो गया नाल, भुआ दवा डैडी कहन लग गए उन्हों, फिर वो थोड़ा कहनों हट गया। फिर एक दिन की होया, पटियाले दे नेड़े पानरा पिंड है, उत्थे वो पढ़ाउंदे सीगे, हैडमास्टर सीगे, उन्हां दी इक सरकारी चिट्ठी आई एजुकेशन डिपार्टमेंट वालों खाखी रंग की, उत्ते लिखा हुंदा पंजाब सरकार सेवा हित। वो मैं पढ़ी, उत्ते लिखा होया महेंद्र सिंह फादर ऑफ भगवंत मान हैडमास्टर गौरमेंट मिडल स्कूल पानरा। मैं क्या डैडी ये सन ऑफ तो चलता है, ये फादर ऑफ भगवंत मान क्यों चलता है भी सरकारी कागजां च? वो कहते मैं ही दस्या होया उन्होंने भी ए लिख दिया करो तेरे नाम करके चिट्ठी थोड़ी छेती आ जाती। फिर एक इंटरव्यू च कहन लग गए पत्रकार आ गए की कहना चाहोगे? हाँ जी बच्चा बहुत टैलेंट से, पहला तो बच्चे का मन सी। मैं भी फिर रोकया नहीं, मैं भी बच्चे बहुत एप्रीशिएट किया, मैं कहा झूठ बोलता है झूठ बोलता, मैं बहुत रोकया जी, इन्होंने बहुत रोकया, थोड़े च भी होगा, बागी होके बनते आप, कलाकार हो गया, खिडारी हो गया, बागी हो गए, लड़के घर रुस रस के भी जाना पैंदा भूआ कोले। फिर भूआ कह दें चल कोई नहीं खेड लैन दे जवाक नूं, की हुंदा फिर की हुंदा, ऐं जे करके जदों मैडल आ जांदा ताड़ियां बजदे ने, उही बच्चे उही बापू जी इंटरव्यू दिंदे फिर दिंदे ने, हाँ जी बहुत खुशी हुई है जी, पिंड का माण बहुत बढ़िया जी, देश का माण बढ़िया। सो मैं थोनू कहना कि अपने आप कुछ करोगे तो, नहीं तो सारे नाल ने थोड़े, फिर चढ़दे नूं सलामा ने जी, चढ़दे नूं सलामा ने, रल मिल सईयां पानी नूं गईयां, कोई कोई मुड़पी भर के, रल मिल सईयां पानी नूं गईयां, कोई कोई मुड़पी भर के, जिन्ना भर के सिर ते धरिया वो पैर धरन डर डर के। मतलब शायर कहिंदा वी परमात्मा घड़ा तां हरेक लई फिरदा कि परमात्मा मेरी जिम्मेवारी वाला घड़ा भर दे मेरे सिर ते जिहड़ा, पर हरेक दा नहीं भरदा, कोई कोई मुड़पी भर के किसी किसी का घड़ा भरदा जिम्मेवारी वाला, पर जिहदा फिर घड़ा भर दिंदा, जिन्ना भर के सिर ते धरिया वो पैर धरन डर डर के, फिर उन्होंने जिम्मेवारी तो इन्ना पै जाता, उन्होंने हौली हौली बोझ बोझ के कदम धरने पैंदे ने। जो थोड़े ते मैडल आ जाता ना कोई, फिर उम्मीदा बच जाए भी हूँ अगली च मैडल आऊगा, फिर जो थोड़ा जा भी घट परफॉर्मेंस रह जाए फिर लोगों नहीं ना गल नहीं बनी यार। सो इस करके तुहानू अपने नाल ही कंपीटिशन होंदा, थोड़ा खिडारी का खिडारी नाल आपदे नाल ही होंदा, पिछले रिकॉर्ड तो बैटर करन वास्ते बस। सो मैं तो बहुत वड्डा स्पोर्ट्स लवर, मैं तो कोई मैच नहीं छड्डदा किसी भी गेम का, मैं तो जदों पिंड हुंदा सी मैं उदों कल्ला दूरदर्शन हुंदा सी, वो भी वह दूजा टीवी जिहा नहीं हुंदा सी, ऐ बंद हो जांदा सी टैक्सला, उहदे ते आउंदे हुंदे सी मैच सारे जिन्ने कि भी आउंदे सी, वो साइकिल दे चक्के नाल चलदा हुंदा सी, वो अपने माल विच तां उही ज़्यादा सी। सो उदों तो मैं मतलब टैनिस देखण लग्या, फिर मैनूं पता लग्या वी किवें है की हुंदी है इह, फिर मैं देखण लग्या वी सर्विस कर दे पहलां, फिर उहदे अच्छा पहली सर्विस दे 15 ने, फिर दूजी दे 30 हो जांदे ने, तीजी दे 40, 40 तो बाद जे नंबर आए फिर एक गिणिया जांदा है। ऐं देख देख के सिख्या मैं, उस वेले मार्टिना नवराती लोवा गैब्रीला सबातिनी स्टैफी ग्राफ, इधरों जॉन मकैनरो बोरिस बैकर स्टीफन एडबर्ग, ये प्लेयर होंदे सी मेन। फिर बाद च तां खैर मोनिका सेलेस, मारिया सारापोवा वगैरह, जा फैडर पीट सैंपरस वो आ गए सी, अजकल फैडर ते नडाल चल रहे ने, जा जोकोविच है। सो मैं चार ही ग्रैंड स्लैम मैं देखदा जी, चार ग्रैंड स्लैम ने टैनिस दे, फ्रेंच ओपन, आस्ट्रेलियन ओपन, US ओपन ते विंबलडन, सारे ने डेटा पहले लिखी होंदी ने मेरी, किन्ने बजे मैच आऊगा, जे नहीं भी हैगा मैं कम ते हाँ तो मैं रिकॉर्ड कर लेना। सो स्पोर्ट्स एक ऐसी चीज़ है जिहड़ी थोनू हारना सिखा दिंदी है, इक्को ही एक चीज़ है स्पोर्ट्स जिहदे नाल दोने एक जितने वाला हारने वाला बाद च हथ मिलाउंदे ने। जे दो मुल्कां की लड़ाई हो जाए एक जित जे एक हार जाए हथ मिलाउंगे ने, उदों तां बार्डर बंद कर लैंदे ने, सगों भी इन्हां सानूं हराया सी बदला लवांगे इन्हां। कल्ली खेडां ने जिहदे च हारन वाला जितने वाले नूं वधाई दिंदा है कि गुड लक बहुत वधिया खेडिया जी तुसीं, उह वी कहिंदा हार्ड लक है ना बहुत अच्छा खेडे तुसीं बड़ा वधिया मैच, आ तो चीज़ है स्पोर्ट्समैनशिप स्पिरिट। जे कितें लाइफ च ये आ जाए तो बहुत जिंदगी बदल सकदियां ने, बहुत बहुत डिसिपलिन जिहड़ा है वह स्पोर्ट्स सिखाउंदी है जी। सो इस करके
कोई भी स्पोर्ट्स जी ऐसी नहीं हैगी जी बायस्ड या पक्षपाती कोई फैसले लेना सिखावे, जिहड़ा चंगा होगा वह जित जूगा। इस तरह ही मैं तुहानू दस दिना दी गेम, इमरान खान भी पिंडा चो लैके आया, इंजमाम उल हक, वकार यूनस, आकिब जावेद, सकलेन मश्ताक, सारे पिंडा चो लैके आया, पंजाब के पिंड ने सारे, उधर पंजाब बड़ा अपने नाल। सो पंजाब वालियां दे विच ना बहुत लड़न दी, साडे गुरुआं ने साडे शहीदां ने सानू ना गुड़ती दित्ती हुई है जुलम दे विरुद्ध लड़न दी, गरीब गुरबे दे हक च खड़न दी। सो साडे बजुर्गां नू दो दो वारी लड़ना पैंदा सी, जदों ताड़ भी आउंदे सी दिल्ली लुट्टण, एक बारी जदों जांदे सी लुट्टण उदों लड़ना पैंदा सी, एक बारी लुट्ट के जदों वापस जांदे सी उदों लड़ना पैंदा सी। सो साडे ब्लड च फाइट है और स्पोर्ट्स दे विच फाइट ही है, बस हौसला नहीं छड्डना। कई बार आखिरी राउंड जित जांदे आ, सब तो वड्डी गल है हौसला, कोई गल नहीं, नहीं जितते फिर की हो गया, पार्टीसपेट तो किया। जिहड़ा पहले नंबर ते आ गया ना, मैं उन्हें बधाई दे देना हुंदा, कितें भी मैं जावां टूरनामेंट ते जां कितें कोई इनाम वंड समारोह च, मैं यही गल कहना हुंदा कि जिहड़े अज पहले नंबर ते आए ने उन्हां सारयां नूं बहुत बहुत बधाई। पर नाल नाल मैं एक सलाह भी दिंदा कि पहले नंबर ते आके हंकार नहीं करना, क्योंकि पहले नंबर ते आउण वाले च सब तो वड्डा योगदान सैकेंड ते थर्ड वाले दा हुंदा, जे उह ना हुंदे मुकाबले नहीं होणा सी। सो हार नूं मन ते नहीं लाउणा, खेडना पार्टीसपेट करना ही बहुत वड्डी गल, बाहर बह के ताड़ियां मारनियां जां हूटिंग करनी बहुत सौखी है, ग्राउंड के अंदर जाके पता लगदा ना जी कि किन्ना हार्ड है काम यह, जदों अगले प्लेयर आउंदे ने की पता, अनप्रडिक्टेबल प्लेयर हुंदे ने कई बारी। सो तुसीं नैशनल गेमां दे विच गए हो, तुहाडा एक्सपीरियंस वधिया, सारे सूब देश चों टीमां आईयां होणगियां, तजर्बा वधिया होऊगा, दोस्त मित्र बणे होणगे, उह तों बहुत सारी कोचिंग मिलेगी। सो स्पोर्ट्स नूं असीं बहुत वड्डे लैवल ते असीं करन लगे। एक जिहड़ा सीनियर बलवीर सिंह जी बड़ा, जिहड़ा तुसीं मैनूं बड़ा अच्छा लग्गिया है कि जिहड़े नैशनल विनर ने उहनूं एक साल लई 8,000 रुपया वजीफा पर मंथ, एक साल तैयारी वास्ते 8,000 ना की आउंदा अजकल है, नहीं स्पोर्ट्स का बजट अपने को हैगा 8,000 तक, चलो उन्हें फिर 16 कर दो, दुगुना कर दो, 16,000 रुपया नैशनल विनर्स नू अगलियां तैयारियां लई पर मंथ, ताकि तुसीं इस पक्षों बेफिक्र रहो कि घरदियां नू ना कहना पवे कि मैं उत्थे जाणा जी कपूरथले खेडां हो रहियां ने, बापू जी थोड़ा जिहा जेब वाले पासे हत्थ मारे हो, बापू कवे भी तेरे कोल तां बथेरे ने, कई महीने इकट्ठे हो गए, मैनू दे थोड़े जिहे। सो बींग ए स्पोर्ट्स लवर एंड बींग ए हैड ऑफ द स्टेट, तुसीं जिम्मेवारी जिहड़ी मैनूं दित्ती है, मैं अपने वल्लों बहुत ही तनदेही नाल निभा रहा, निभाउंदा रहूँगा। परमात्मा अगे यही अरदास करदे आ कि कोई गलत फैसला ना हो जाए, बस जिन्ने फैसले होण लोकां दे हक च होण, पक्ष च होण, की पता मेरे कीते हुए साइना नाल किन्नी जिंदगी बदल जाए, की पता, की पता कित्थों दुआवां मिल जाण, क्या पता किस भेस में नारायण मिल जाए, की पता रब किहड़े भेस च फिरदा, की पता टैस्ट लैंदे फिरदा होऊ अपने भी हैगे ने इहनां दे दिल दुल जे कि नहीं, कि पत्थर दिल हो गए। सो इस करके हर गल पैसे नाल नहीं तोलनी, हर गल नौकरी वड्डी छोटी नाल नहीं तोलनी, अपनी आइडेंटिटी रखनी है समाज दे विच। दुनिया च बहुत सारे अजे बंदे ने अज भी जिहड़े होणगे, तुहाडे पिंड होणगे 90-90 साल दे बजुर्ग, तुहानूं इह पता नहीं होगा कि अर्जन सू मर गया जां हजे जिउंदा है, 90-90 साल की उम्र होगी, इन्नी गुमनाम जिंदगी ज्यों ज्यों रहे ने, मौत नूं भी एड्रैस लभना औखा हो जाता है, 90 साल ज्यों ले पर उन्हें कोई जानता ही नहीं। तो दूजे पासे शहीद आजम भगत सिंह होरी ने 23 साल की उम्र सी, सारी रही दुनिया तक 23 ही रहना उन्होंने, आपां चल के अपनी अगलिया पीढ़ियां आ जाएगियां चली जाएगियां, भगत सिंह ने 23 साल ही रहना। सो आदमी बड़ा सालों से नहीं, आदमी बड़ा ख्यालों से होता है, ख्याल बड़े होण तां आदमी बड़ा हुंदा है। सो साडे सीनियर्स जिहड़े बैठे ने इहनां तों वी असीं इस्तेमाल, इहनां दा तजर्बा लवांगे,
क्योंकि तजर्बा जिहड़ा ना एक्सपीरियंस बहुत वड्डी चीज़ है। तजर्बा वह कंघा है जिहड़ा बंदे नूं उदों मिलदा जदों गंजा हो जाता, उदों कंघे की लोड़ नहीं रहिंदी। फिर इहदा इक हल है, मैं तुहानूं अज्ज इक नुकता दस दिंदा, इहदा इक हल है। हल यह है कि दूजियां दे तजर्बे नूं इस्तेमाल कर लो ताकि कंघा उदों मिले जदों थोड़े बहुत बाल होण। दूजियां दा तजर्बा जिहड़ा एक्सपीरियंस है कोचिस दा जस गॉडफादर्स का या जिहड़े सीनियर रहे ने उन्ह रास्तों तो लंघ चुके पहले ही दसणगे तुहानूं इत्थे मोड़ है, इत्थे इत्थे कहाँ इत्थे थोड़ा जिहा आ खराब है, ओ कंट्री वाले ऐं भजदे ने, ओ वाला तीजे नंबर ते उहदे ख्याल रखना है। सो आ चीज़ां जिहड़ियां ने बहुत टैक्नीकल अजकल कंप्यूटर ते आ गईआं सारीआं चीज़ां, कल्ली कल्ली स्पोर्ट्स की कल्ली कल्ली तुहानूं सारा वॉच करदे ने भी कौन प्लेयर किन्ने स्टार्ट किवें लैंदा, उहो फिनिश कित्थे करदा, की करदा, विचाले उहदी स्पीड की हुंदी है, सब कंप्यूटर ते लै के दूजियां जिहड़ियां टीमां ने उह कोचिस जिहड़े ने उहनां नूं ट्रेन करते हैं कि आप इदा इन फॉ करना। उन्हों का एक बॉलर आया सी श्रीलंका का अजंता मेंडिस, वो छे किस्म दियां बॉलां पा दिंदा सी, किसी बैट्समैन पता ही नहीं लग गया यार बॉल किधर नूं पाउंदा, इन्नियां विकटां लै गया वो, कहिंदे यार इहदा कमाल बंदा आ गया। कमाल बंदा की तीन मैचों दियां होईआं विकटां लईआं, उदों बाद कंप्यूटर चों दी पा ली उन्होंने सारी, वो कि बॉल कित्थों करदा, जदों किहड़ी उंगल कित्थे हुंदी है, किधर नूं आउंदी है, उदों बाद उहनूं बैट्समैन पढ़न लग गए, इन्ने रन पैन लग गए भी टीम चो कढ़ना पै गया, क्योंकि उन्हें आपदे आप चेंज नहीं किया। चेंज आपदे आप भी चेंज करना ना, अपडेट करना, अपडेट रहना कि अज दुनिया स्पोर्ट्स की हो रहा है। जो तुम घर भी बैठे हो तो भी नैट पर या तो गेम ना रिलेटड बड़े बड़े प्लेयर का तुम पढ़ सकते हो, देख सकते हो कि किमें किमें अगे आए हो, की दिक्कत आई। सो मैनू इस गल की खुशी है कि साढ़े अज के इस सन्मान समारोह 19 सोने के 32 चांदी के 25 जिहड़े ब्रोंज़ ने कुल 76 मैडल जिहड़े ने उन्हां दा अज असीं प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन करना है। जिहड़े सोने वाले ने 5 लख, चांदी वाले ने 3 लख, जिहड़े कांसी के मैडल वाले ने 2 लख रुपया अज अवार्ड जिहड़ा है तुहानू देना है। ये तो कुछ भी नहीं है, तुहाडे तुसीं तां एडे वड्डे प्लेयर बन जाओगे कि कंपनियां स्पॉन्सर तो मगर मगर फिर, बस अपनी मेहनत जारी रखो, अपनी दृढ़ता, अपना जिहड़ा निशाना जिहड़ा वो फोकस रखो, अपनी मंजिल ते, अपनी अपने गोल ते। एक प्लेयर हुंदा सी हॉकी दा, गोबिंदा, मेरे डैडी दस दिंदे सी, पंजाब तो सी, तो पेनल्टी कॉर्नर स्पैशलिस्ट सीगा। एक बारी की होया, पेनल्टी कॉर्नर मिलिया तो बॉल जिहड़ी है गोल पोस्ट नाल पाइप नाल टकरा के वापस आ गई। गोविंद ने टाइम आउट लिया, कॉन्फिडेंस, हाइट ऑफ कॉन्फिडेंस देखो, टाइम आउट लिया, कहिंदा जी ये किवें हो सकता मेरी बॉल जिहड़ी है वो पोस्ट नाल टकरा के आ जाए, तुसीं गोल की मेहनती करो, गोल छोटा है। मिहनती की गई, 4 इंच गोल छोटा सीगा, उन्हें गोल मनना पिया जी, उन्होंने यह जे पैने जी, इन्ना हाइट ऑफ कॉन्फिडेंस देखो तुसी कि मैं किवें गलत मारूंगा, तुहाडे च गलती होगी। सो कॉन्फिडेंस बहुत जरूरी है, सब तो वड्डा काम करता कॉन्फिडेंस। जो आप उत्थे जाके आप दूजे प्लेयर देख देख के आप कही जाने हाँ तो बहुत बहुत तकड़ा लगता है, आ भी आए हैं, फिर की कॉन्फिडेंस अपने आप च रखो ना, भी मैं भी हाँ, वो हो सकता थोनू डे के वह डरी जाता हो। पाकिस्तान च इस्लामाबाद के चिड़ियाघर च एक शेर सीगा, वो लोगों तो डरता सी, जो भी पिंजरे के नेड़े जाते पर मुँह कर, चिड़ियाघर के प्रबंधक बहुत परेशान हो गए यार ये करके लोग टिकटा लेंदे ने, तो यह जो जाते पर मुँह कर लेंदा, फोटो भी नहीं खिंचाता। उन्होंने डिस्कवरी चैनल वाले एक्सपर्ट बुला ले लंडन तो, जानवरों के एक्सपर्ट, उन्होंने 15-16 कैमरे लाते सीसीटीवी कैमरे, 15-20 दिन उसकी हर एक्टिविटी की जाँच की, 15-20 दिन बाद हैरानीजनक नतीजे ते पहुंचे, स्टनिंग रिजल्ट। नतीजा की सीगा, वो कहिंदे इहदी माँ भी पिंजरे सी, ये भी पिंजरे च ही पैदा होया, इस करके इहनू पता ही नहीं कि मैं कौन हां। शेर नूं इह नहीं पता कि मैं कौन हां, क्योंकि उहनू माहौल ही नहीं मिलिया।
ਉਹਦਾ ਪਿੰਜਰੇ 'ਚ ਬਣਿਆ ਬਣਿਆ ਮੀਟ ਖਾਣ ਵਾਲਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਤਾਂ ਬਣੂਗਾ ਜੇ ਜੰਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਝੁੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਝੁੰਡ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਝੋਟਿਆਂ ਨੂੰ ਗਰਦਨ ਤੋਂ ਫੜ ਕੇ ਡੇਗਦਾ ਦੇਖੂਗਾ, ਫਿਰ ਆਪਦੇ ਪੰਜੇ ਚਲਾਊਗਾ, ਫਿਰ ਉਹ ਸ਼ੇਰ ਬਣੂਗਾ। ਮਾਹੌਲ ਸ਼ੇਰ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਇੱਥੋਂ ਕੀ ਸਿੱਧ ਹੁੰਦਾ? ਇੱਥੋਂ ਇਹ ਸਿੱਧ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਰ ਵਾਰ ਸ਼ੇਰਨੀ ਦੇ ਪੇਟ 'ਚੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਵੀ ਸ਼ੇਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਮਾਹੌਲ ਬਣਾਉਂਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਰ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮਾਹੌਲ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਔਰ ਲੜਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਉਹੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਬਣਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਸ਼ੇਰਨੀਆਂ, ਸਾਡੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਔਰ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮੁੰਡੇ, ਉਹ ਗਰਾਊਂਡ 'ਚ ਦਹਾੜਨਗੇ ਜਦੋਂ, ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖੂਗੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ। ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਡੈਡੀ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਦੱਸੀ ਗੱਲ, ਹਾਕੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੈਨ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ 7 ਪਲੇਅਰ ਸੀਗੇ ਹਾਕੀ ਦੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਟੀਮ 'ਚ ਪੰਜਾਬੀ, 7 ਦੇ ਨਾ ਉਹ ਰੁਮਾਲ ਬੰਨੀ ਹੋਈ ਸੀ, 7 ਪਲੇਅਰ ਸੀਗੇ, 7 ਦੇ ਵਾਈਟ ਕਲਰ ਦੀ ਰੁਮਾਲ, 4 ਦੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਗੋਰਾ, ਹੋਲੈਂਡ 'ਚ ਮੈਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਗੋਰਾ ਦੂਜੇ ਗੋਰੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਯੂਨੀਫਾਰਮ 1 ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਵੀ ਕੁਛ ਪਲੇਅਰਾਂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਕੁਛ ਬੰਨਿਆ ਹੋਇਆ, ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ, ਕੁਛ ਤਾਂ ਬੰਨਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਯੂਨੀਫਾਰਮ 1 ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਉਹ ਅੱਛਾ ਪਤਾ ਗੋਰੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਣ ਲੱਗਿਆ ਹੁਣ, ਪਰ ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੱਚ ਦੱਸਤੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ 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 ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਤਾਂ 1 ਹੈ, ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਤਾਂ ਬੰਨਿਆ ਹੋਇਆ ਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਵੈਰੀ ਡੇਂਜਰਸ ਪਲੇਅਰ, ਦੱਸ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਵੀ ਸੱਚ ਦਿੱਤਾ ਵੀ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬਾਲ ਆ ਜਾਏ ਫੇਰ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹ ਹਾਂ ਯਾਰ। ਸੋ ਹੌਸਲੇ ਰੱਖੋ, ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਲਿਆਓ ਮੈਡਲ, ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਗੱਫੇ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਹੋਣਗੇ। ਪੈਸਿਆਂ ਵਾਲੇ ਪੱਖੋਂ ਤੁਸੀਂ ਭੁੱਲ ਜਾਓ ਵੀ ਪੈਸਿਆਂ ਵਾਲੇ ਪੱਖੋਂ ਸਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀਆਂ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਉਹ ਕਰਨਾ ਪਊ, ਸਪੋਂਸਰ ਕਰ ਦੇ ਤੋ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਡਲ ਲਿਆਓ ਬਸ, ਉਹਨਾਂ ਮੈਡਲਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਲਿਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਮੋਢੇ 'ਤੇ ਟੰਗਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਨਾਮ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੌਸ਼ਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਅਕਸਰ ਕਹਿਤੇ ਸੁਣਾ ਹੈ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇ ਤੋ ਫਿਰ ਮਿਲੇਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਦਿਲ ਨੇ ਕਹਾ ਹੈ ਮਿਲਤੇ ਰਹੇ ਤੋ ਜਿੰਦਾ ਰਹੇਂਗੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ, ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਪਿਆਰ ਸਤਿਕਾਰ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ। ਜਿਉਂਦੇ ਰਹੋ, ਵਸਦੇ ਰਹੋ, ਤਰੱਕੀਆਂ ਕਰੋ। ਧੰਨਵਾਦ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਖਣ ਲਈ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਚੈਨਲ ਕਾਸ਼ੀ ਟੀਵੀ। ਹਰ ਅਪਡੇਟ ਦਾ ਸੰਕੇਤ ਮਿਲਦਾ ਰਹੇ ਦਬਾਓ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਅਤੇ ਲਾਈਕ ਕਰੋ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪੇਜ ਕਾਸ਼ੀ ਟੀਵੀ।